हाय एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? तो चलिए अनबॉक्स कर लेते हैं मीशो का एक और पार्सल। तो इस तरीके से मैं अभी पहली बार स्टैंड में लगा के रिकॉर्ड कर रही हूँ, क्योंकि हाथ में मोबाइल लेके बड़ा मुश्किल हो जाता था। मेरा रिएक्शन इसलिए है क्योंकि मैंने बहुत सारे आइटम मीशो से ऑर्डर किए हुए हैं, तो पता नहीं क्या निकले। और ये देख लीजिए आप, थैंक यू कार्ड निकला था जो कि गिर गया था, तो मैं आपको दिखा देती हूँ। और देखिए बहुत ही मेन डोर के लिए मैंने लगाने के लिए मंगाया हुआ था मीशो से। तो बहुत ही खूबसूरत है, ये देख लीजिए आप। बहुत ही, ये देख लीजिए आप, गायत्री मंत्र लिखा हुआ है और गणेश भगवान के मंत्र लिखे हुए हैं। तो बिल्कुल आप इसको मंगा सकते हैं, बहुत पसंद आया मुझे। और ये कैंची नहीं निकल रही थी हाथ से।